हेलो किड्स। ओके, तो आज हमें क्या करना है? आज हमें अपना लास्ट वॉवल साउंड जो कि होता है लास्ट वॉवल यू, यू का हमें वर्ड फैमिलीज जो हमारे दो बचे हैं उनको आज कंप्लीट करना है। कौन से दो वर्ड फैमिलीज बचे हैं हमारे यू साउंड के? अन और अट। ठीक है, स्टार्ट करते हैं अन से। अन, अन, किन दो लेटर का साउंड आ रहा है? न, का साउंड आ रहा है जो कि होता है यू लेटर का साउंड, और न का साउंड आ रहा है। न कौन से लेटर का साउंड हुआ? एन। ठीक है, सो अन, अन। चलो अब हम अन को ब्लेंड करते हैं लेटर्स से। फर्स्ट लेटर है जी। जी का साउंड होता है ग। जी का क्या साउंड होता है? ग। सो ग, अन, गन। नेक्स्ट लेटर है एस। एस का साउंड होता है स। तो अन, सन। ओके, then R. The sound of R is R. Run, run. मतलब भागना। चलो, तो हमने अन का वर्ड फैमिली किया। उसके बाद हम करते हैं लास्ट अट का वर्ड फैमिली। अट, अ और ट। अ होता है कौन से लेटर का साउंड? यू। और ट होता है टी का साउंड। अ ट। तो यू और टी के साउंड को मिला के बना अट। चलो अब हम अट को ब्लेंड करते हैं डिफरेंट लेटर से। फर्स्ट लेटर है आपका, कौन सा लेटर है? एन। एन का साउंड होता है न। सो न, अट, नट। ठीक है, नट क्या होता है? नट होते हैं आपके ड्राई फ्रूट्स जैसे काजू, बादाम, अखरोट। इन सबको हम बोलेंगे नट। नेक्स्ट लेटर है सी। सी का साउंड होता है क। सो क, अट, cut. And the last letter is H. H का साउंड होता है ह। So ह, अट, हट। हट क्या होता है? हट मतलब झोपड़ी। ठीक है, तो आज हमने अपना यू साउंड भी कंप्लीट कर लिया। जो हमारा लास्ट वॉवल था हमने उसको भी कंप्लीट कर लिया। अब हम करते हैं इन दो वर्ड फैमिलीज को अपने बुक में। चलो लेट्स स्टार्ट। ओके, सो इन योर बुक यू विल टेक आउट शीट नंबर 18। शीट नंबर 18 पे हम करेंगे वर्ड फैमिली अट और अन का। जो अभी हमने समझा वो हम अब अपनी बुक में करते हैं। सो फर्स्ट वर्ड फैमिली है अट का। अट वर्ड फैमिली है। ठीक है, हमें अब वही करना है, इन डिफरेंट लेटर्स को ब्लेंड करना है अट से। तो फर्स्ट लेटर है बी। बी का साउंड होता है ब। सो ब, अट, बट। बट यहाँ पे आपका ऑलरेडी एग्जाम्पल के लिए लिखा हुआ है तो आपको बट नहीं लिखना है। बट का मतलब होता है लेकिन। बट मतलब होता है लेकिन। जैसे मैम ने बोला आई हैव अ पेंसिल, मेरे पास एक पेंसिल है। बट आई डोंट हैव अ रबर, लेकिन मेरे पास रबर नहीं है। तो ये जो लेकिन आया ना, इसको ही हम इंग्लिश में बोलेंगे बट। ठीक है,
नेक्स्ट लेटर है सी. सी का साउंड होता है क. सो क अट कट. कट मतलब काटना, कट करना, कुछ काटना. देन नेक्स्ट लेटर इज एच. एच का साउंड होता है ह. सो ह अट हट. हट मतलब झोपड़ी. देन एन. एन का साउंड होता है न. न अट नट. नट क्या होता है? आपके ड्राई फ्रूट्स जैसे बादाम हो गया, काजू हो गया, अखरोट हो गया, इनको हम नट्स बोलते हैं. देन अट के बाद है फैमिली हमारा अन. अन. अन का वर्ड फैमिली है. फर्स्ट लेटर है बी. बी का साउंड होता है ब. सो ब अन बन. यहाँ लिख देंगे हम बन. बन क्या होता है? बन आप खाते हो ना, वो जो ब्रेड का जो होता है, मोटी सी ब्रेड होती है, उसको हम बन बोलते हैं. जो स्वीट होती है उसको हम बन बोलते हैं. नेक्स्ट लेटर है एफ. एफ का साउंड होता है फ. सो अन फन. अन फन मतलब मज़े, फन करना, मज़े करना. नेक्स्ट लेटर है आर. आर का साउंड होता है र. सो रन रन मतलब भागना. देन एस. एस का साउंड होता है स. अन अन सन. सन मतलब सूरज. ओके, तो हमने अभी कंप्लीट किया वर्ड फैमिली अट और अन का. ओके, थैंक यू.